i <music> you. अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स असल यूनिवर्सिटी में खुशाम रहीद आप देख रहे हैं भैया खानपुर चैनल और आज की जो इन वीडियो है उसमें हम आपको बताएंगे कि फाइल्स ये सारी क्या होती हैं और जो आपको पढ़नी होती हैं इससे तैयारी की जा सकती है और आपने इनको अपने एल एम एस में से डाउनलोड कैसे करना है तो बड़ा आसान सा तरीका है वो इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको समझा देते हैं और इसके बाद आपने क्या करना है कि उसी तरीके से अपने डाउनलोड्स जो पी डी एफ़ फ़ाइल्स हैंड आउट्स हैं डाउनलोड करके रख लेनी है और ईद की छुट्टियाँ जैसे ही ख़त्म होती हैं उसके बाद तैयारी शुरू कर देनी है तो उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर बगैर सब्सक्राइब किए हुए ही देखते हैं इस तरह की जो हमारी वीडियोस हैं वो डेली ही हम शेयर करते रहते हैं आपके साथ और जब आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके पास इसका नोटिफिकेशन आ जाता है और आप उसको देख सकते हैं सबसे पहले तो मैं बता दूं कि, कि कल मैंने एक वीडियो शेयर की थी आपके साथ है कि मोबाइल फोन में आपने क्लासेस कैसे लेनी है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को समझ नहीं आ रही थी तो अगर आप मोबाइल के ऊपर देख वीडियो देख रहे हैं और क्लासेस भी मोबाइल के ऊपर ले रहे हैं या लेना चाहते हैं तो फिर आप इस वीडियो से हेल्पफुल हेल्प ले सकते हैं समझ सकते हैं और बाकी चलें वीडियो की तरफ चलते हैं और जो हमारा टॉपिक है कि हैंड रोड को कैसे डाउनलोड करना है तो उसके लिए हम एक एल एम एस ओपन कर लेते हैं आपने सेम एल एम एस ओपन कर लेना है एल एम एस ओपन करते हुए पासवर्ड और आई डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट लगाया करें और जिस फॉर्मेट में बनाई होता है पासवर्ड आपने बनाया होता है उसी फॉर्मेट में लगाया जाता है आ, ये हमारे पास एल एम एस है एक और इसमें इस, इस वक्त जो है बुक्स हो रही हैं दो तीन चार पाँच छ और सात सात हमें हैंड रोइ्स चाहिए हर सब्जेक्ट के जिनसे हमने तैयारी करनी है और उसके लिए हम क्या कर कि हम एक डेस्कटॉप के ऊपर फोल्डर बना लेते हैं और उसमें हम लिख लेते हैं हैंड ठीक है जी सारी के सारी जो हैंडआउट्स हैं वो हम इसके अंदर डाउनलोड करेंगे इस फोल्डर के अंदर और शुरू कर देते हैं सबसे पहले हम ऊपर से शुरू करते हैं और पहली जो हमारी बुक है इंग्लिश पांच सौ दस जब आपने इसका हैंडआउट डाउनलोड करना हो तो फिर आपने इसके नाम को क्लिक करना है जहाँ पे इस वक्त कर्सर मूव कर रहा है इसको आपने क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आपने थोड़ा सा इसको स्क्रॉल करना है और जो यहाँ पे आपके आ, इंस्ट्रक्टर का नाम है उनके बिल्कुल नीचे जाएंगे तो यहाँ पे जिस वक्त कर्सर मूव कर रहा है यहाँ पे डाउनलोड फाइल है और डाउनलोड फाइल में हम यहाँ पे जो मुख्तलिफ फाइल्स पड़ी होती हैं स्पेशली उस फाइल को चूज करेंगे जिसके साथ हैंड आउट लिखा होगा तो यहाँ पे देखें तो हमें सोशियो हैंडआउट लिखा हुआ है लास्ट में और जो हमारे सब्जेक्ट का नाम है वो भी अगर हम देखें तो सोशियो लिंग्विस्टिक हमारा जो इंग्लिश पाँच सौ दस है ये सोशियो लिंग्विस्टिक है और बिल्कुल यहाँ पे डाउनलोड फाइल में पीडीएफ फाइल पड़ी हुई है सोशियो लिंग्विस्टिक हैंड आउट जिसके साथ हैंड आउट्स का वर्ड लिखा हो समझ लें कि वो आपकी तो इसको डाउनलोड करने के लिए हम सिंपल यहाँ से एरो की के ऊपर क्लिक करेंगे और फाइल हमारी डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी हम इसको यहाँ से आई के साथ लोकेशन इसकी दे देते हैं और हमने डाउनलोड फोल्डर बनाया है डेस्कटॉप के ऊपर उसके अंदर हमने बनाया है इसको एक हैंड के नाम से और हमारी जो बुक है बुक का नाम लिख देंगे इंग्लिश पांच सौ दस का जो हैंड है और इसको हम सेव कर देते हैं अगर आपने आई डी इंस्टॉल किया हो तो ये उसके साथ हो जाएगा अब हम इसको बंद कर देते हैं और देख लेते हैं हमारा हैंड डाउनलोड हो चुका है ये हैंड के फोल्डर में और ये देखें हमारी जो बुक है इंग्लिश 510 की वो डाउनलोड हो चुकी है टोटल 192 पेजेस हैं बहुत ज़्यादा कोई बड़ी किताब नहीं है और इसी कोई हैंड आउट पी फाइल्स और ई e बुक्स का आ जाता है अब अगले की तरफ चलते हैं वापस होम पेज के ऊपर आते हैं हम और उसके बाद हमने अब इंग्लिश 512 को डाउनलोड करना है सेम उसी तरीके से उसके नाम को क्लिक करें और नाम को क्लिक करने के बाद हम थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेते हैं और यहाँ पे आ जाते हैं डाउनलोड फाइल के ऊपर और यहाँ पे जब ये पेज ओपन हो जाएगा तो यहाँ से हमें मिल जाएंगी बिल्कुल कभी कभी ये ऊपर होती हैं फ़ाइल कभी नीचे होती हैं और सीक्वेंस के साथ भी हो सकती हैं यहाँ पे जो जितने भी पीडीएफ फ़ाइल्स हैं वो सारी हेल्पफुल हैं लेकिन आपने सारी की सारी डाउनलोड नहीं कर लेनी है ना ही सबको ही पढ़ लेना है तो लास्ट में देखें तो इंग्लिश पाँच सौ बारह हैंड आउट लिखा हुआ है इसको हम सेव कर लेते हैं और यहाँ से हम लोकेशन सही कर देते हैं कि जहाँ पर हमारी फ़ाइल सेव हो और फाइल के लिए हमने डेस्कटॉप के ऊपर एक फोल्डर बनाया हुआ है हैंड के नाम का और उसका अब इसका मैं नाम चेंज नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसका नाम पहले से ही इंग्लिश पाँच लिखा हुआ है सेव कर देते हैं और ये फ़ाइल हमारी डाउनलोड हो गई अब यहाँ से हम वापस जाएंगे बैक और उसके बाद हमने जो है वो इंग्लिश 513 का करते हैं सेम उसी तरह नाम को क्लिक करेंगे मैं ये सारे के सारे इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आपको परेशानी ना हो और पाँच सौ तेरह में सेम एज डाउनलोड फ़ाइल और उसके बाद फिर हम <coughs> अगर यहाँ पर देखें जो मुख्तफ फ़ाइल्स हमारे सामने स्क्रीन के ऊपर हैं तो उसमें पाँच सौ तेरह इंग्लिश पाँच सौ तेरह हैंड इंग्लिश पाँच सौ तेरह हैंड और दोनों ही वर्ड फाइल भी पड़ी है और पी डी एफ भी पड़ी है तो वर्ड फाइल एडिट हो जाती है खोलने में मुश्किल होती है और बाजूक हम उसको पढ़ रहे हैं तो उसका जो लिखा हुआ है वो भी डिलीट हो सकता है लेकिन पी को आप डिलीट नहीं कर सकते और इसलिए हम प्रेफ़र करेंगे पी फ़ाइल को इंग्लिश पाँच डाउनलोड फ़ाइल क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम पाँच सौ हम इसको दोबारा से करते हैं कि पता नहीं ये फ़ाइल हमारी कहाँ चली गई ओके और यहाँ से हम इसको लोकेशन देते हैं लोकेशन का मतलब है कि जहाँ पे ये हमारी फ़ाइल जा कर सेव होगी बगैर आई के भी कर सकते हैं आप ये इंग्लिश 513 और इसको हम नाम कर देते हैं इस तरह ये भी हमारी हो गई पाँच सौ तेरह स्टार्ट डाउनलोड किया और फाइल हमारी डाउनलोड हो गई वापस जाते हैं हम फिर होम पेज के ऊपर और बाकी जो बुक्स हैं इस तरह डाउनलोड की जा सकती हैं अब यहाँ से तो हम आपने देख लिया कि एक एल एम एस के अंदर से किस तरह करनी है अब एक और एल एम एस ओपन करते हैं और उसमें से देखते हैं कि किस तरह हम बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं अब जो हमारे पास एल एम एस है वो है बी एस आई टी डिग्री है उसका उसमें देखते हैं हम अगर कोई बी एस आई टी का स्टूडेंट है या कोई भी हो तरीका का जस्ट आपने समझना है तो उसके लिए हम कर लेते हैं कि ये इंग्लिश वन जीरो वन है सी एस वन ज़ीरो वन है इंग्लिश वन जीरो वन है इसके हैंड आउट्स हैं किस तरह डाउनलोड करने हैं तो सी एस वन जीरो वन के नाम को क्लिक किया हमने और फिर उसी तरह सेम है हम डाउनलोड फ़ाइल में आएंगे और उसके बाद जो फाइल्स इसमें अगर आप देखें तो हमारे पास बहुत सारी फ़ाइल आपको नज़र आती हैं जो सी एस वन जीरो वन के अंदर पड़ी होती हैं ये इस पर को दो के करीब टॉपिक्स हैं और सारे टॉपिक्स की अलग अलग उन्होंने यहाँ पर आपको दे दिया हुआ है लेकिन हमने एक सिंगल फाइल चाहिए ताकि हम आ, उसको एक सिंगल फाइल को संभालना भी आसान है और उसको पढ़ना भी आसान है तो हम यहाँ से देख लेते हैं यहाँ पे देखें आ, तो सी एस वन जीरो कम्प्लीट हैंड आउट भी पड़े हुए हैं सी एस वन जीरो वन टॉपिक दो सौ बीस स्लाइड्स वो भी पड़ी है और हम यहाँ से जो हैंड आउट्स हैं वो फाइल डाउनलोड कर लेते हैं और इन्हीं फाइल के अंदर से ही आपकी जो तैयारी होनी है आपका पेपर आना है आपकी सारी चीज़ें इन्हीं फाइल्स के अंदर से आती हैं सेम एज़ उसी फोल्डर के अंदर से कर लेते हैं और ये हमारा जो सी एस वन जीरो वन है ये डाउनलोड शुरू, शुरू हो गया वापस हम जाते हैं होम पेज के ऊपर और इंग्लिश वन जीरो वन को डाउनलोड करते हैं सेम एज़ उसके नाम को क्लिक करेंगे अब आप सीख गए होंगे जैसा कि मैंने आपके सामने चार से पाँच जो मख्तलफ़ बुक्स हैं उनको डाउनलोड करके दिखा दिया है तो आपके लिए ये भी डाउनलोड करना आसान हो जाएगा यहाँ पे देखें तो मुख्त फ़ाइल्स पड़ी हुई हैं ग्रामर के नाम से मुख्तफ़ फोल्डर्स पहले हैं लेकिन हमने जैसा कि आपको बताया है कि हमें सिर्फ और सिर्फ हैंड ऑट्स वाली फ़ाइल को जा देखना है ये इंग्लिश वन जीरो वन हैंड ऑट्स और सेम एज हमने एरो किस को क्लिक किया और लोकेशन बताई कि फ़ाइल हमारी कहाँ सेव हो जाए और अगर आप ये सारा कुछ आ, ये लोकेशन जैसे मैं दे रहा हूँ मखसूस फोल्डर बना के उसको नहीं देते तो फिर वो डाउनलोड फ़ाइल के अंदर चली जाती होती है डॉक्यूमेंट्स में आपके कंप्यूटर के अंदर इसलिए आप उसको फाइल को लाजमी लोकेशन दे के सेव कर लें ताकि फाइल आपकी प्रॉपरली जिस फोल्डर में आप चाह रहे हैं उसी में सेव हो इस तरह इंग्गलिश वन ज़ीरो वन भी हो गई और आ, उस दौरान आप अगर हम मजीद डाउनलोड करना चाहते हैं फाइल्स तो किसी भी फाइल को जाके हम डाउनलोड कर सकते हैं आप की सारी फाइल अवेल, अवेलेबल होंगी लेकिन सवायब वी यू जीरो जीरो वन के ठीक है इसकी कोई फ़ाइल आपको नहीं मिलेगी इस तरह आ, आप ये देख सकते हैं कि सारी की सारी आप किसी भी बुक को डाउनलोड करना चाहें और फ़ौर कर लें एल एम एस आपको अच्छी तरह आ जाना चाहिए अब तक क्योंकि आठ दिन हो गए क्लासेस को तो जितना अच्छा आपको एल एम एस चलाना आ जाएगा समझ आ जाएगी उतना ही आपके लिए स्टडी करना आसान हो जाएगा तो बाकी मजीद कुछ टॉपिक्स हैं वो वीडियो इन शगरी आ, वीडियो के साथ शेयर करेंगे आ, और उसमें क्या है जैसे मैं आपको बता दूं यहाँ पर अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़